सुरीली आवाज में लता मंगेशकर का गाना गाती बुजुर्ग महिला का ये वीडियो पश्चिम बंगाल का है। वीडियो पश्चिम बंगाल के राणाघाट स्टेशन पर शूट किया गया है। इसमें महिला लता मंगेशकर का गाना एक प्यार का नगमा है गा रही है। पहले हम आपको ये गाना पूरा सुनाते हैं। प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है, जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है, जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है, ला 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 ला। कुछ खोकर पाना है, कुछ पाकर खोना है, जीवन का मतलब तो आना और जाना है। कुछ पाकर खोना है, कुछ पाकर पाना है, जीवन का मतलब तो आना और जाना है। दो पल के जीवन से एक उम्र जवानी है, जिंदगी और कुछ भी नहीं। ये गाना सन 1972 में आई फिल्म शोर का मशहूर गाना है, जिसे लता मंगेशकर और मुकेश ने गाया था। फेसबुक पर शेयर होने के बाद इस वीडियो को वायरल होने में ज्यादा वक्त नहीं लगा। इसे अब तक लाखों बार देखा जा चुका है और हजारों लोगों ने इसे शेयर भी किया है। एक सोशल मीडिया यूजर ने लिखा है कि इस महिला की आवाज में बहुत दर्द है। मुझे लगता है कि गाने की आवाज उसके दर्द को बयां कर रही है। भगवान उसे आशीर्वाद दे। इस वीडियो ने जहां पुराने जमाने और संगीत की यादों को ताज़ा कर दिया, वहीं इंटरनेट यूजर्स को भी इस गाने ने भावुक कर दिया। जिंदगी और कुछ